नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सनातन एमपी। क्या हाल चाल है ना आप लोगों सभी सुंदर वेली। और ये हमारे गंगापुर तल्ला खेत से ये पूर पट्टी हमारे से। और ना भाभी लोग जो सन की गेहूँ कटने ना, गेहूँ काटे के गप भी लगाने ना, गप कम लगाने ना, गप ज़्यादा लगाने ना, गेहूँ कम करने। और ये देखो लोगों ने पर ज़मीन बेची का ना बाहर होता ही। और ये बड़ बड़ बिल्डिंग बनाना प्रभात अगर यूँ नहीं कब्जा करने का बाकी कुछ नहीं। और यहाँ आप सब देख ला, सब खेत बेच चुके हैं ना, लोगों ने सब खेत बेचा ला। और ये चैनल बनाना है मेरे चैनल में यूट्यूब एल रेड साथ में भी लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।